हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू डेली होम रेमेडी चैनल। क्या आप जानते हैं कि जिस भी डेट पर हमारा जन्म होता है उस डेट से हम अपने बारे में बहुत कुछ जान सकते हैं। तो चलिए आज मैं आपको बताऊंगी कि 25 डेट को पैदा होने वाले लोग कैसे होते हैं। अगर आपका जन्म 25 डेट को हुआ है तो ये वीडियो आपके लिए है, और अगर नहीं भी हुआ है तो हमारे चैनल पर आपको सभी डेट्स के बारे में इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। जिन लोगों की जन्म तारीख 25 है वे लोग आमतौर पर यात्रा के दौरान पढ़ना पसंद करते हैं। इस अंक का कारक ग्रह वरुण है और यह जल का कारक है। जल पर चंद्रमा का सीधा असर होता है। चंद्र के असर से इन लोगों का स्वभाव चंचल हो जाता है। ये लोग विदेश यात्रा पर जाने के लिए प्रयत्न करते रहते हैं। इन्हें समाज की अलग अलग तरह की जानकारी एकत्र करना भी अच्छा लगता है। घर परिवार में इन लोगों को मान सम्मान प्राप्त होता है। इस अंक पर सीधे असर डालने वाले ग्रह चंद्रमा हमारे मन के स्वामी भी होता है। हर मास अमावस्या और पूर्णिमा के दिन इस अंक के लोगों को चंद्रमा विशेष रूप से प्रभावित करता है। इन्हें पुरानी परंपराएं पसंद नहीं होती। इस अंक के लोगों के लिए रविवार और सोमवार शुभ होते हैं। माह की 1, 2, 4, 7, 10, 11, 13, 16, 19, 20, 22, 25, 28, 29 और 31 तारीखें शुभ हैं। इनके लिए हरा, पीला, सफ़ेद, क्रीम और हल्के रंग विशेष रूप से फायदेमंद होते हैं। इन्हें गहरे रंगों के उपाय से बचना चाहिए। इन्हें भगवान की विशेष कृपा प्राप्त करने के लिए शिवलिंग पर रोज जल चढ़ाना चाहिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें। रेड एरो के नीचे डेली होम रेमेडी का बटन दबाकर इस वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। थैंक यू फ्रेंड्स।